हेलो फ्रेंड्स, टुडे वी विल लर्न अबाउट एंड्रोशियम। एंड्रोशियम का मतलब होता है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ अ फ्लावर। एंड्रोशियम कंसिस्ट ऑफ अ फिलामेंट एंड एन एंथर। एंथर इज दिस सैक लाइक स्ट्रक्चर एंड दिस एंथर इज कनेक्टेड टू द फ्लावर बाय अ स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर एंड दैट स्टॉक इज कॉल्ड एज फिलामेंट। Anther most commonly is bilobed and dithecous. See, you can see in this image, there are two lobes to the anther, and this red longitudinal groove, it makes the anther dithecous. If we take a transverse section of this anther, you see four corners and four structure in each corner. And this structure is called as microsporangia. What do we call it as? Microsporangia. Abhi, this is the example of bilobed and dithecous anther. So there are four microsporangia. Agar yahi bilobed monothecous anther hota to, there would be two microsporangia. There is one microsporangia at one corner. So agar ek theka hai and do lobe hai, to there will be two microsporangia. There are pollen grains inside the microsporangia. Microsporangia eventually pollen sac mein develop hoti hai, and pollen sac has pollen grains. This pollen sac actually develops in longitudinal direction along the length of the anther. Also along length of anther you see line of dehiscence. It is also in longitudinal direction. It helps in rupture of anther and release of pollen grains. Next, अभी इसी concept पे एक question करते हैं। One dithecous anther consists of dash microsporangia in each lobe. It is dithecous anther है तो four microsporangia, two in each lobe. Let's study the structure of microsporangia. Microsporangia is the structure which eventually develops into pollen sac. It is actually a four-layered wall, and the name and the sequence of the name of the layer, it is very important because it is where there is a lot of scope for framing the questions. So let's know the name. The names are like this: epidermis, endothecium, middle layer, and tapetum. Epidermis, endothecium, middle layer, they three together form outer three layers, and their job is protection and dehiscence. ठीक है, and the fourth layer, the innermost layer is called as tapetum, और इसका काम है nutrition to the structure which is inside tapetum, और inside the tapetum क्या होता है, sporogenous tissue. So tapetum gives nutrition to the sporogenous tissue. इसके अलावा टैपेटम की ये खासियत है कि टैपेटम का साइटोप्लाज्म डेंस होता है. सेल्स ऑफ टैपेटम आर मल्टी न्यूक्लियर सेल्स. इसमें क्वेश्चन फंक्शन पे आ सकता है, पहले तीन लेयर का क्या फंक्शन है, टैपेटम का क्या फंक्शन है. अपार्ट फ्रॉम दैट, सीक्वेंस ऑफ लेयर, इपिडर्मिस, एंडोथेशियम, मिडल लेयर एंड टैपेटम, ये इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर. इसमें ना इपिडर्मिस इज द आउटर मोस्ट, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है. टैपेटम इज द इनर मोस्ट, इसमें भी कन्फ्यूजन नहीं रहता. द कन्फ्यूजन इज एंडोथेशियम एंड मिडल लेयर, और इसी कन्फ्यूजन पे बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं. तो इसे कैसे याद करेंगे, मिडल लेयर इज थर्ड फ्रॉम आउटसाइड. मिडल लेयर इज थर्ड फ्रॉम आउटसाइड. EEMT, इपिडर्मिस, एंडोथेशियम, मिडल लेयर, टैपेटम. EEMT. ठीक है, अभी इस पर क्वेश्चन करके देखते हैं. जैसे दिस इज अ विजुअल डायरेक्टली फ्रॉम द बुक NCERT. द मोस्ट आउटर मोस्ट लेयर विल बी इपिडर्मिस. उसके अंदर वाली लेयर, मतलब ये वाली, दैट विल बी एंडोथेशियम. उसके अंदर मिडल लेयर. अभी उसके अंदर की जो लेयर देखो दिखा रहे, बहुत डेंस साइटोप्लाज्म उन्होंने बहुत ऑब्वियसली दिखाया भी है. सो इट मस्ट बी टैपेटम. बिलो मिडल लेयर भी है, डेंस साइटोप्लाज्म भी दिख रहा है, इट मस्ट बी टैपेटम. टैपेटम के अंदर कौन सी लेयर होती है, स्पोरोजेनस टिश्यू. ठीक है, तो कर पाओगे ये विजुअल, गुड.
नेक्स्ट, अब ये क्वेश्चन के फॉर्मेट में है. देखो, एंथर वॉल कंसिस्ट ऑफ फोर वॉल लेयर्स वेयर. देखो, टैपेटम लाई जस्ट इनर टू एंडोथेशियम. दिस इज अ रॉन्ग सेंटेंस. क्यों? दे याद करो, ई ई एम टी, मिडल लेयर इज थर्ड फ्रॉम आउटसाइड. तो टैपेटम लाइज इनर टू एंडोथेशियम. नो, टैपेटम लाइज इनर टू मिडल लेयर. नेक्स्ट, मिडल लेयर लाइज बिटवीन एंडोथेशियम एंड टैपेटम. इट इज अ राइट सेंटेंस. मिडल लेयर लाइज बिटवीन एंडोथेशियम एंड टैपेटम. एंडोथेशियम लाइज इनर टू मिडल लेयर. नो, दिस इज अ रॉन्ग सेंटेंस. देखो, एंडोथेशियम डज नॉट लाई इनर टू मिडल लेयर्स. देन वॉट लाइज इनर टू मिडल लेयर? टैपेटम. टैपेटम लाइज इनर टू मिडल लेयर. या हम ऐसा कह सकते हैं, एंडोथेशियम इज आउटर टू मिडल लेयर. नेक्स्ट सेंटेंस, टैपेटम लाइज नेक्स्ट टू इपिडर्मिस. नो, इपिडर्मिस इज द आउटर मोस्ट लेयर. टैपेटम इज द इनर मोस्ट लेयर. नेक्स्ट टू इपिडर्मिस इज एंडोथेशियम. तो ये सीक्वेंस कितना इंपॉर्टेंट है. यू गॉट दिस पॉइंट. द सीक्वेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट. इपिडर्मिस, एंडोथेशियम, मिडल लेयर एंड टैपेटम. दिस इज वेयर देयर इज स्कोप फॉर क्वेश्चंस, ईदर इन विजुअल फॉर्मेट और इन सेंटेंस फॉर्मेट. बट दिस सीक्वेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट. विच सीक्वेंस? ई ई एम टी. नेक्स्ट, अभी एक और विजुअल करते हैं. ठीक है, अब देखो, हमें ए बी सी डी ई एफ क्या है पहचानना है. तो लेट्स गो विथ आवर ट्रिक. द आउटर मोस्ट लेयर इज इपिडर्मिस. सॉरी, आउटर मोस्ट लेयर इज इपिडर्मिस. सो इट इज रिप्रेजेंटेड बाय बी. सो बी मस्ट बी इपिडर्मिस. अब इपिडर्मिस के अंदर वाली लेयर कौन सी होनी चाहिए? एंडोथेशियम. सो दिस इज डिनोटेड बाय सी. सो सी मस्ट बी एंडोथेशियम. उसके अंदर एंडोथेशियम ये लेयर हुई, उसके अंदर की लेयर मिडल लेयर होनी चाहिए. सो इट इज शोन बाय एफ. एफ इज मिडल लेयर. अब देखो, उसके अंदर अंदर की लेयर इट इज शोन बाय ई. ई मस्ट बी टैपेटम. और उसके अंदर जो है दैट इज डी. डी मस्ट बी स्पोरोजिनस टिश्यू. और ये जो दो थीका, दिस टू थीकाज आर कनेक्टेड बाय ए. सो ए मस्ट बी कनेक्टिव टिश्यू. ठीक है, कर पाओगे विजुअल? दिस इज सपोज टू बी द मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन इन योर क्वेश्चन पेपर. इज देर एनीथिंग डिफिकल्ट अबाउट इट? इज देर एनीथिंग डिफिकल्ट अबाउट इट? नो. वंस यू नो द कॉन्सेप्ट, क्वेश्चन इज वेरी इजी. नेक्स्ट, टैपेटम इज फाउंड इन. अब देखो, इट लुक्स लाइक इजी क्वेश्चन बट इट इज अ ट्रिकी वन. टैपेटम इज फाउंड इन एंथर, एंड्रोशियम, ओवरी एंड ओव्यूल. देखो, ओवरी एंड ओव्यूल बोथ आर पार्ट्स ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट. सो ये तो ऑब्वियसली गलत है. Apparently, anther and androecium both seem to be right answers. But anther is a more correct answer because tapetum is innermost wall of microsporangium which is present in corner of anther. ठीक है, in each corner of anther. तो androecium consist of anther and filament. So, this is why androecium is little vague answer than anther. Anther is a more correct answer in this question. So you have to choose a more correct one, that is option A, anther. Next, which of the following statements regarding the structure of microsporangium are correct? One, microsporangium is generally surrounded by four wall layers, epidermis, endothecium, middle layer and tapetum. This is a correct sentence. Microsporangium ki char layer hoti hai, EEMT. आउटर थ्री लेयर्स परफॉर्म द फंक्शन ऑफ प्रोटेक्शन एंड डेहिसेंस. यस, इपिडर्मिस, एंडोथेशियम एंड मिडल लेयर, प्रोटेक्शन एंड डेहिसेंस. दिस इज अ करेक्ट सेंटेंस. सेल्स ऑफ टैपेटम अंडरगो मियोसिस एंड प्रोड्यूस माइक्रोस्पोर टेट्रा. ये गलत है. टैपेटम नहीं, स्पोरोजिनस टिश्यू अंडरगोज मियोसिस. स्पोरोजिनस टिश्यू कह सकते हो, डेवलप्ड स्पोरोजिनस टिश्यू जिसको हम माइक्रोस्पोर मदर सेल कहते हैं, दैट अंडरगोज मियोसिस. सो ठीक है, दिस इज अ रॉन्ग आंसर. टैपेटम का फंक्शन है न्यूट्रिशन, नॉट मियोसिस. सो द ऑप्शन ए इज करेक्ट हियर. नेक्स्ट, विच फंक्शन ऑफ टैपेटम इज करेक्ट? देखो, प्रिवेंट्स पोलन जर्मिनेशन ऑन स्टिग्मा.
No. Transportation of nutrients to the inner side of the anther. That's right. Dehiscence of anther to release pollen. No. पहले तीन लेयर का काम है, ये चौथे लेयर का नहीं. Guides entry of pollen tube. No. Pollen tube की entry is guided by germ pore, जो हम आगे चल के देखेंगे. Next. अब देखते हैं स्पोरोजेनस, टैपेटम के अंदर की लेयर, दैट इज स्पोरोजेनस टिश्यू, उसका फंक्शन. सो स्पोरोजेनस टिश्यू इज द टिश्यू विच इवेंचुअली डेवलप्स इनटू पोलन मदर सेल या माइक्रोस्पोर मदर सेल. ठीक है, और माइक्रोस्पोर मदर सेल इट अंडरगोज मियोसिस एंड गिव्स अ माइक्रोस्पोर टेट्राड. अगर एक माइक्रोस्पोर मदर सेल है जिसका प्लॉइडी नंबर 2n है, इट विल अंडरगो मियोसिस एंड इट विल गिव 4 माइक्रोस्पोर्स विथ अ प्लॉइडी नंबर n फॉर ईच. और हर माइक्रोस्पोर से एक मैच्योर पोलन ग्रेन प्रोड्यूस होता है. तो वन माइक्रोस्पोर मदर सेल विल अंडरगो वन मियोसिस एंड इट विल गिव 4 पोलन ग्रेन्स. ये समझ आया कि एक माइक्रोस्पोर मदर सेल एक मियोसिस के बाद 4 पोलन ग्रेन देगी. एंड फ्रॉम दिस सेंटेंस, विद दिस सेंटेंस वी आर एबल टू सॉल्व मेनी ऑफ द ट्रिकी क्वेश्चंस. जैसे अभी डिस्कस करते हैं. नेक्स्ट देखो, हाउ मेनी पोलन मदर सेल्स शुड अंडरगो मियोटिक डिवीजन टू प्रोड्यूस 64 पोलन ग्रेन्स. हमने अभी क्या पढ़ा, वन पोलन मदर सेल विल अंडरगो वन मियोटिक डिवीजन टू गिव 4 पोलन ग्रेन्स. यहाँ पे कितने पोलन ग्रेन्स है, 64. तो हाउ मेनी पोलन मदर सेल्स शुड अंडरगो मियोटिक डिवीजन, मानो x. तो x इज इक्वल टू 64 डिवाइडेड बाय 4, दैट इज 60. अभी बिल्कुल ऐसा ही एक और क्वेश्चन करते हैं, देखते हैं आपको आता है या नहीं. हाउ मेनी मियोटिक डिविजन आर रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस 100 पोलन ग्रेन्स. वन मियोटिक डिविजन विल गिव 4 पोलन ग्रेन्स. सो x मियोटिक डिविजन विल गिव 100 पोलन ग्रेन्स. सो x इज इक्वल टू 100 बाय 4, दैट इज इक्वल टू 25. ऑप्शन सी. नेक्स्ट, अब देखते हैं पोलन ग्रेन स्ट्रक्चर कैसे होता है. सो अ मैच्योर पोलन ग्रेन, इट इज स्फेरिकल इन शेप, उसका डायमीटर 25 टू 50 माइक्रोमीटर तक हो सकता है. विजुअल पूछते हैं, इमेज देते हैं और कहते हैं आइडेंटिफाई द स्ट्रक्चर. तो ये एनसीईआरटी की इमेज है, यू शुड नो दिस इज हाउ अ पोलन ग्रेन लुक्स इनसाइड अ माइक्रोस्कोप. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ पोलन ग्रेन, यू मस्ट नो द विजुअल. नेक्स्ट, पोलन ग्रेन के ना दो दो वॉल्स होती है, एक होती है आउटर वॉल एक्साइन, इनर वॉल एंटाइन. एक्साइन जो बननी होती है, एक्साइन इज मेड अप ऑफ स्पोरोपोलेनिन. स्पोरोपोलेनिन जिस एक्साइन के जिस पार्ट में स्पोरोपोलेनिन एब्सेंट होता है ना, उस पार्ट को बोलते हैं जर्म पोर. The part of exine where sporopollenin is absent is called as germ pore. ठीक है, और इसी germ pore से pollen tube निकलती है. ठीक है, sporopollenin अपने आप में बहुत important है. Why? Because sporopollenin is the hardest, it is the toughest or hardest organic material known. इसकी अपनी एक पैटर्न होता है डिजाइन का, इट हैज ओन पैटर्न ऑफ डिजाइन एरेज एंड इट इज पर्टिकुलर टू अ पर्टिकुलर पोलन ग्रेन. ठीक है, और ये इतना स्पोरोपोलेनिन इतना टफ मटेरियल, इट इज दैट मच टफ दैट इट इज फाउंड इन फॉसिल्स. जो हजारों करोड़ों साल पहले दबाए गए फॉसिल्स है उसमें स्पोरोपोलेनिन इंटैक्ट पाया गया है. सो इट इज वेरी हार्ड, इट कैन रेजिस्ट हाई टेम्परेचर, एनी एसिड, एनी एंजाइम. सो स्पोरोपोलिन, सिंस इट इज दैट मच इम्पॉर्टेंट, मेनी क्वेश्चन विल अराइज फ्रॉम दिस कॉन्सेप्ट ऑफ स्पोरोपोलेनिन. जैसे स्पोरोपोलेनिन की अपनी स्पेसिफिक पैटर्न, डिजाइन एंड एरेज होते हैं, राइट और रॉन्ग, ट्रू और फॉल्स, इट इज अ ट्रू सेंटेंस. या फिर द पार्ट ऑफ एक्साइन वेयर स्पोरोपोलेनिन इज एब्सेंट, दैट इज कॉल्ड एज जर्म पोर.
लाइक दिस. इंटाइन अंदर की लेयर है, इट इज मेड अप ऑफ सेल्यूलोज एंड पेक्टिन. नेक्स्ट अभी देखते हैं, क्वेश्चन करते हैं इसी कॉन्सेप्ट पे. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स अबाउट स्पोरोपोलेनिन इज इनकरेक्ट. गलत जवाब कौन सा है? एक्साइन इज मेड अप ऑफ स्पोरोपोलेनिन. दिस इज राइट. स्पोरोपोलेनिन इज वन ऑफ द रेजिस्टेंट ऑर्गेनिक मटेरियल्स. अभी बताया मैंने कि फॉसिल्स में भी पाया गया है पोलन ग्रेन्स, इंटैक्ट पोलन ग्रेन्स पाए गए फॉसिल्स में बिकॉज ऑफ स्पोरोपोलेनिन. सो इट इज राइट सेंटेंस. एक्साइन हैज एन अपर्चर कॉल्ड जर्म पोर्स वेयर स्पोरोपोलेनिन इज प्रेजेंट. ये गलत है. वेयर स्पोरोपोलेनिन इज एबसेंट, तो ये रॉन्ग सेंटेंस हुआ. स्पोरोपोलेनिन कैन विदस्टैंड हाई टेम्परेचर एंड स्ट्रॉन्ग एसिड्स. मैंने अभी बताया कि येस इट कैन विदस्टैंड हाई टेम्परेचर एसिड्स एंड एंजाइम्स. सो इट इज अ राइट सेंटेंस. इट इज राइट. तो इसका आंसर हुआ ऑप्शन सी. नेक्स्ट क्वेश्चन. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स विथ रिस्पेक्ट टू पोलन ग्रेन. वन, एक्साइन इज थिन एंड कंटिन्यूअस लेयर मेड अप ऑफ सेल्यूलोज एंड पेक्टिन. रॉन्ग, ये सेंटेंस रॉन्ग है. एक्साइन नहीं, ये इंटाइन है. इंटाइन इज थिन एंड कंटिन्यूअस लेयर मेड अप ऑफ सेल्यूलोज एंड पेक्टिन. द हार्ड आउटर लेयर कॉल्ड एक्साइन इज मेड अप ऑफ स्पोरोपोलेनिन. दिस इज अ राइट सेंटेंस. स्पोरोपोलेनिन इज प्रेजेंट इन जर्म पोर्स. रॉन्ग. स्पोरोपोलेनिन इज एबसेंट इन जर्म पोर्स. द एक्साइन एग्जिबिट्स अ फैसिनेटिंग एरे ऑफ पैटर्न एंड डिजाइन. दैट्स ट्रू. एक्साइन स्पोरोपोलेनिन की वजह से फैसिनेटिंग एरे ऑफ पैटर्न एंड डिजाइन होता है. इट इज अ राइट सेंटेंस. सो विच आर द करेक्ट स्टेटमेंट्स? टू एंड फोर, ऑप्शन सी. नेक्स्ट, द फंक्शन. वॉट इज द फंक्शन ऑफ जर्म पोर? इमर्जेंस ऑफ रेडिकल? नो. एब्सॉर्प्शन ऑफ वॉटर फॉर जर्मिनेशन ऑफ सीड्स? नो. इनिशिएशन ऑफ पोलन ट्यूब? दैट्स राइट. जर्म पोर से, जर्म पोर मतलब जहां स्पोरोपोलेनिन एब्सेंट है वहां से पोलन ट्यूब निकलती है. नेक्स्ट, अभी हम देखते हैं मैच्योर पोलन ग्रेन कैसा दिखता है. अभी यहां पे भी क्वेश्चन के लिए बहुत स्कोप है. देखो, मैच्योर पोलन ग्रेन मोस्टली 60% ऑफ द केसेस में टू सेल्ड स्टेजेस में होता है, और कुछ में मैच्योर पोलन ग्रेन थ्री सेल्ड स्टेज में भी होता है. टू सेल स्टेज होती है तो उसमें एक वेजिटेटिव सेल होती है और एक जनरेटिव सेल होती है, और जब थ्री सेल्ड होता है तो एक वेजिटेटिव होती है और दो जनरेटिव सेल्स होती है. तो यहाँ पे कुछ वेरिएशन है टू जनरेटिव सेल्स. दैट मीन्स हियर इज द स्कोप फॉर क्वेश्चंस. ठीक है, थ्री सेल स्टेज में वन वेजिटेटिव एंड टू जनरेटिव सेल्स. नेक्स्ट, जो वेजिटेटिव सेल होती है दैट इज लार्ज सेल. That is a large cell and it supplies food to the generative cells. इसका function क्या है? Nourishment. Vegetative cell का function है nourishment. और जो generative cell है वो बहुत छोटी होती है. It is a small cell. It develops into male gamete. Finally, generative cell ही male gamete में turn होती है. अगर one generative cell है, there will be one male gamete. If there are two generative cells, there will be two gametes. And generative cell floats into cytoplasm of vegetative cells. ठीक है, let's do questions on it. Dash of pollen grain divides to form two male gametes. हमने अभी देखा generative cell, option B. Next, cells that found in pollen grain when it is shared in three cell stage are one vegetative cell and two generative cell. अब ऐसा तो option है नहीं इसमें, तो जनरेटिव सेल किस में? अब फाइनली जनरेटिव सेल टर्न इनटू मेल गैमेट, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट. वन वेजिटेटिव सेल एंड टू मेल गैमेट्स. ये इमेज है एनसीईआरटी से. इसमें ना पोलन ग्रेन का डेवलपमेंट के स्टेजेस दिखाई है. यू शुड नो दिस विजुअल. ठीक है, देखो पहला तो ये है इमैच्योर पोलन ग्रेन. इन द प्रोसेस ऑफ गेटिंग मैच्योर यहाँ पे दो कुछ वैक्यूल्स तैयार हुई है, और जो सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस था दैट बिकेम इट एक्सेंट्रिकली प्लेस्ड, एंड न्यूक्लियोप्लाज्म ऑफ द न्यूक्लियस मतलब साइटोप्लाज्म ऑफ न्यूक्लियस इज कॉल्ड एज न्यूक्लियोप्लाज्म. तो न्यूक्लियोप्लाज्म इज इंक्रीज्ड इन दिस केस. नेक्स्ट स्टेप में देखो, ऑल दिस वैक्यूल्स आर मर्ज टुगेदर टू फॉर्म अ बिग वैक्यूल, एंड ये जो एक्सेंट्रिकली प्लेस्ड न्यूक्लियस था दैट बिकेम असिमेट्रिक इन शेप.
द फाइनल स्टेज में, एक्चुअली दो न्यूक्लियस बने, वन लार्जर सेल जिसमें न्यूक्लियस भी बड़ा है दैट इज वेजिटेटिव सेल, एंड वन स्मॉलर सेल दैट इज जेनरेटिव सेल. तो ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट वैक्यूल्स जनरेट हुई और वैक्यूल्स एक दूसरे में मर्ज भी हुई, ठीक है. ऑल्सो न्यूक्लियस एक्सेंट्रिकली प्लेस हुआ और बाद में न्यूक्लियस असिमेट्रिक स्पिंडल शेप में चला गया. दिस इज द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट ऑफ पोलन ग्रेन. नेक्स्ट इस पर क्वेश्चन करते हैं. देखो, आउटर एक्साइन इज मेड अप ऑफ स्पोरोपोलेनिन, दैट इज राइट, स्पोरोपोलेनिन से बनती है. इनर इंटाइन इज पेक्टोसेल्युलोजिक इन नेचर, सही सर, सही है ये सेंटेंस. जेनरेटिव सेल इज बिगर एंड कंटेन्स मोर फूड रिजर्व, दिस इज अ रॉन्ग सेंटेंस. ये वेजिटेटिव सेल होती है जो बड़ी होती है और फूड रिजर्व होता है, तो इट इज अ रॉन्ग सेंटेंस. वेजिटेटिव सेल इज स्मॉल एंड फ्लोट्स इन साइटोप्लाज्म ऑफ जेनरेटिव सेल, रॉन्ग. ये जेनरेटिव सेल होती है जो छोटी होती है एंड फ्लोट्स इन टू द साइटोप्लाज्म ऑफ वेजिटेटिव सेल. सो विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर नॉट ट्रू, मतलब फॉल्स सेट स्टेटमेंट ढूंढना है. सो थ्री एंड फोर, दीज आर रॉन्ग सेंटेंसेस अबाउट पोलन ग्रेन. नेक्स्ट, इन अ फुल्ली डेवलप्ड मेल गैमेटोफाइट ऑफ फ्लावरिंग प्लांट द नंबर ऑफ न्यूक्लियाई इज 60% केसेस में वन जेनरेटिव सेल होती है एंड वन वेजिटेटिव सेल, तो इन टोटल देर आर टू न्यूक्लियाई. रिमेनिंग केसेस में टू जेनरेटिव सेल्स एंड वन वेजिटेटिव सेल, दैट इज थ्री न्यूक्लियाई. टू इज नॉट इन द ऑप्शन, तो द राइट आंसर इज थ्री. दोनों होते तो टू और थ्री, तो क्या करते हम, तो उस केस में वी वुड हैव गॉन फॉर टू बिकॉज 60% केसेस, मोर केसेस में टू सेल्ड होता है, ठीक है. मेल गैमेटोफाइट इज टू सेल, सो मोर करेक्ट विल बी टू. पर ऐसा कभी देंगे नहीं कि दो और तीन एक ही ऑप्शन में है, मतलब एक ही सवाल में दो और तीन दोनों ऑप्शन है, ऐसा करेंगे नहीं. अगर करते हैं तो टू विल बी मोर राइट, क्योंकि मोस्ट ऑफ द केसेस में जो मेल गैमेटोफाइट है टू न्यूक्लियाई स्टेज में शेड होता है. नेक्स्ट, दूसरा है पोलन ग्रेन, डेवलप्ड मैच्योर पोलन ग्रेन जो डेहिसंस होके, एंथर डेहिसंस होके बाहर निकलते हैं एनवायरनमेंट में फैलते हैं, उससे एलर्जीज भी हो सकती है, आस्थमा, ब्रोंकाइटिस, ऐसी केसेस पाई जाती है. अपार्ट फ्रॉम दैट, आजकल वेस्टर्न वर्ल्ड में पोलन प्रोडक्ट्स इन द फॉर्म ऑफ टैबलेट्स एंड सीरप्स आर यूज्ड एज फूड सप्लीमेंट्स, इट इज़ वेरी मच पॉपुलर. इसके साथ हमने मेल गैमेटोफाइट का थियरी देखा, क्वेश्चंस किए, एंड वी आर डन विद दिस चैप्टर. थैंक यू.